पेशावर की फार्मास्यूटिकल कंपनी के खांसी के शरबत में जहरीले अज्जा का इंकशाफ। पेशावर की फार्मास्यूटिकल कंपनी के खांसी के शरबत में जहरीले अज्जा का इंकशाफ हुआ है। ड्रैप ने फार्मा कंपनी MKB के शरबत वापस मंगवा लिए। ड्रैप हुक्काम के मुताबिक खांसी के शरबत में थाईलैंड से दरामदशुदा प्रोपलेन ग्लाइकॉल नामी खाम माल इस्तेमाल हुआ है, जो जहरीला है, जिसकी मिकदार 25% पाई गई है। ड्रैप ने पूरे मुल्क से थाईलैंड से दरामदशुदा खाम माल वापस मंगवा लिया। ड्रैप हुक्काम का कहना है कि मुलव्विस अफराद के खिलाफ कार्रवाई की गई है, जबकि मजीद तहकीकात जारी है। कुछ अरसे कबल आलमी इदारा सेहत ने लाहौर की फार्मास्यूटिकल कंपनी के बनाए हुए खांसी के शरबत के हवाले से अलर्ट जारी किया था, जिसमें जहरीली कसाफतें पाई गई थीं।